स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल दुर्गा इलेक्ट्रॉनिक लैब पर। आज हम एक ये Xiaomi का ब्लूटूथ स्पीकर सही करेंगे। इसमें जो है साउंड की दिक्कत है। अभी हमने पहले ही खोल लिया है। इसके अंदर हमने ये चेक कर लिया, इसकी IC है GY9911। आइए हमने इसकी हटा दी। ये हमें जो है मार्केट में मिल नहीं रही है। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक ये मॉड्यूल लेंगे। इसका मॉडल नंबर है PAM 8303। जिसमें इसके कनेक्शन लिखे हुए, इसे किस प्रकार करेंगे वो हम आपको दिखाते हैं। इस स्पीकर के हम इसके स्पीकर में लगा लेंगे। और हम ये 3 वायर लेंगे, एक प्लस माइनस के लिए, एक ऑडियो के लिए। इसके कनेक्शन का डायग्राम मैं लास्ट में वीडियो में दे दूँगा। बहुत ही कम खर्चे में और आसानी से आप इसे लगा सकते हैं। और चाहें तो आप इससे 2 स्पीकर चला सकते हैं, एक लेफ़्ट एक राइट। ये हमारे कनेक्शन हो गए हैं इसके। ये होगा इसके हमारा ऑडियो कनेक्शन पूरा। और ये इसका सर्किट डायग्राम। ये जो इसका ऑडियो का है, ये इसकी इस लाइक पे लगेगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।